तो गाइज ये है R15 V4 E20 अपडेटेड वर्जन 23। अब ये देख पा रहे हैं, अब रेसिंग ब्लू है। रेसिंग ब्लू का प्राइस है 225 लाख। क्विक शिफ्टर गियर ये मिल जाएगा आपको। मेटलिक रेड का प्राइस है 220 लाख। इस दोनों का अपडेट सेम है, बट सिर्फ उसमें रेसिंग ब्लू में क्विक शिफ्टर गियर आपको मिल जाता है। इसके लिए जो है आपका 5,000 एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है, जो कि 225 लाख मिलता है। ये है डार्क नाइट ब्लैक आप देख पा रहे हैं, इसकी प्राइस है 221 लाख। और तीनों का तीनों अपडेटेड वर्जन है। सस्पेंशन और एलॉय व्हील आपको कलर चेंज देखने को मिलेगा। इसका फुल वीडियो मिल जाएगा कमेंट सेक्शन एंड डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू, बाय, जय हिंद।